अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों, आज हम आपको शो कर रहे हैं ये ओल्ड ब्लड लाइन वाला पतीरा है। दोस्तों माशाल्लाह बहुत ही अच्छी क्वालिटी में है और इसकी गला पट्टी वगैरह देखिए आप दोस्तों, माशाल्लाह बहुत ही शानदार है। लेंथ वगैरह भी माशाल्लाह बहुत ही अच्छी है, एकदम फुल गुलाबी में है दोस्तों। और दोस्तों ये जो मेल है ये 6 दांत पे है। मुबीन भाई के पास अवेलेबल है गुलाबी गोट फार्म पे और इसकी हाइट है 36 इंच, वेट आएगा 60 to 65 kg। मुबीन भाई का ये नंबर व्हाट्सअप पे भी अवेलेबल है, अगर किसी को ख़रीद के पलाई पे भी रखना है तो मुबीन भाई रख सकते हैं। मुबीन भाई का रिज़ल्ट भी माशाल्लाह बहुत ही अच्छा है। तो जो कोई भी अगर इंटरेस्टेड है वो डायरेक्टली बात कीजिए मुबीन भाई से। और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और दोस्तों अगर किसी को वीडियो अपलोड करवानी है तो वो अपना व्हाट्सअप नंबर हमें कमेंट में दीजिए और वहाँ पे मेंशन करना दोस्तों कि आपको वीडियो अपलोड करवानी है, तो इंशाल्लाह हम ज़रूर कांटेक्ट करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़।